Thank you. এতিয়া মই हिंदी आरंभनी करूं। नेक्स्ट आदमी हूं मैं, आदमी से प्यार करता हूं, कुछ भी कहने से पहले मैं आप सबको सलाम करता हूं। आप लोगों की हर दिन सुख कामनाएं करके मैं मिस्टर कमालुद्दीन शुरू करता हूं कॉमेडियन शो। आप लोग देखते रहिए, हंसते रहिए। धन्यवाद। प्यारे भाइयों और बहनों, मैं मिस्टर कमालुद्दीन आप लोगों की सामने खड़ा हूं। आप लोगों की हर दिन सुख कामनाएं करके मैं मिस्टर कमालुद्दीन शुरू करता हूं कॉमेडियन शो। आप लोग देखते रहिए, हंसते रहिए, सुखी रहिए। धन्यवाद। गोरी गोरी मुखेर पे काला काला चश्मा, गोरी गोरी मुखेर पे काला काला चश्मा, गोरी गोरी मुखेर पे काला काला चश्मा। ধন্যবাদ কামালউদ্দিন ভাই। এতিয়া আমার মাজত ক্র্যাক মিউজিকের গান পরিবেশন করে